नयागढ़ जिला ओडंगा ब्लॉक अंतर्गत कोमंट ग्राम रे विजय श्री श्री डंकनासन जीव दारू छेदन उत्सव पालित हो जाइछि। गत मास 11 तारिख कोमंट ग्राम रे विजय होइतिबा डंकनासन जीव संपूर्ण भाव पोड़ी जाइथिले। एही समस्या नहीं ग्रामवासी और मंदिर ट्रस्ट पुरी मुक्ति मंडपर द्वारस्थ होइतिले। एही खबर पाई पुरी मुक्ति मंडपरू 3 जण पंडित कोमंट ग्राम को आसी ठाकुर को देखि सारिबा परे ठाकुर नवकलेबर कराजिबा पई परामर्श देइथिले। पंडितंकर परामर्श क्रमे दारू चयन करा जायथिला। तेणु नूतन विग्रह स्थापन निमंते कोमंड ग्राम रे ठाकुर श्री श्री डंकनासन जीवंकर दारू छेदन कार्यक्रम सुचारू रूपे पालित करा जायथिला। एही कार्यक्रम रे ग्रामर सभापति गोविंद चंद्र दलई, संपादक अभिमन्यु दास, ट्रस्टी भगवान प्रधान, ट्रस्ट मेंबर प्रफुल्ल मंगराज, श्रीधर साहू, सरपंच सुशांत कुमार दलई, पुरी लंगुली मठर नागा बाबा और पुरी मुक्ति मंडपर पंडित कमलकृष्ण दास और विश्रानंद दास, उदयनाथ महापात्र उपस्थिति रे दारू पूजा अर्चना होई होमयज्ञ करा जाई दारू को रूपा कुराड़ी सुना कुराड़ी रे प्रथमे काटी सारिबा परे करता साहाय्य रे दारू को पतित करा जायथिला। तेबे एही दृश्य को देखिबा पई हजार हजार भक्तंक समागम देखिबा को मिलिथिला। शेषरे अन्न भोजनर कार्यक्रम अनुष्ठित होइतिला। नयागढ़ रू जितुन महापात्रंक रिपोर्ट, ONA खबर।